ये लड़की अपना स्कूल छोड़कर इस सिक्योरिटी गार्ड के पास आकर पूछती है कि क्या इस कंपनी में मुझे काम मिल सकता है, लेकिन इस गार्ड को कुछ पता नहीं होता और तभी एक लड़की अपने मैनेजर के साथ आ जाती है जो इस कंपनी की मालकिन होती है। इसके बाद ये इस लड़की से बोलती है कि अगर तुम्हें काम चाहिए तो पहले मेरे ऑफिस में आओ। जहाँ ये लड़की जब इससे पढ़ने की उम्र में काम करने की वजह पूछती है तो ये बताती है कि मेरी मम्मी का पैर टूटा हुआ है, जिनके इलाज के लिए मुझे बहुत सारे पैसों की जरूरत है, लेकिन मेरे पापा से इंतजाम नहीं हो पा रहा है क्योंकि वो एक मजदूर है। इसकी मजबूरी को सुनने के बाद ये लड़की इसे अपनी कंपनी में सफाई कर्मचारी का काम दे देती है, जिससे ये बहुत खुश हो जाती है। लेकिन बाद में इस कंपनी की मालकिन सुनती है कि जब इस लड़की के पिता कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए बोलते हैं तो ये मना करके चली जाती है और दुखी होकर रोने लगती है, जिसके पास वो लड़की आकर बोलती है कि मैं तुम्हें अपना एटीएम कार्ड दे रही हूँ ताकि तुम अपनी माँ का इलाज करवा सको, लेकिन इसके बदले में तुम्हें पढ़ाई करनी पड़ेगी। और फिर ये लड़की ऐसा करने के लिए मान जाती है। दोस्तों, जा कहाँ रहे हो, सब्सक्राइब तो कर लो।